सोच रहे हूँ कि मैं रिव्यू ले आया हूँ। वो रिव्यू तो है लेकिन मैं फूड रिव्यू ले आया हूँ, और वो भी ट्रैवल व्लॉग, क्योंकि हम एक रेस्टोरेंट एक्सप्लोर करने जा रहे हैं। आप लोग वेदर देखें कितना ज़बरदस्त हो रहा है। वहाँ यहाँ मेरा भाई बैठा हुआ सी शर्ट आ रही। तो गाइस मैं अपने कैरेक्टर्स को भी साथ लाया हूँ, मेरा फेवरेट। तो मैं इन्हें भी ले आता, अभी मैं इनसे मैच कराऊंगा, फिर मैं वहाँ जाके व्लॉग कंटिन्यू कर दूँ। Later. यहाँ बारिश भी बहुत शुरू हो गई है, बूंदाबांदी। तो गाइस हम जा रहे हैं रेस्टोरेंट की तरफ। तो फाइनली हम रेस्टोरेंट के अंदर हैं। बाहर खड़े हुए हैं तो अंदर चलते हैं। हम आ गए हैं, अब ऊपर चलते हैं। तो यहाँ से हम ऊपर जाएंगे। तो गाइस ये देखिए अच्छा बर्गर, वाओ, काउंटर बना हुआ है यहाँ। और तो गाइस ये देखें यहाँ आ गया हूँ। अब इसको भी लोग मेरी शर्ट अंदर से इतना बैठ है। मैंने ऑर्डर तो कर दिए, अब मैं ऊपर आके बैठ गई हूँ, सही है। और हमारा ऑर्डर आ जाएगा जब तक आप मैच देंगे। ये देखिए यहाँ मैं बैठा हूँ, उसकी लोकेशन ऊपर की है। यहाँ से हवेली रेस्टोरेंट भी दिख रहा है, वाव। तो गाइस ये देखिए ये मेरा ऑर्डर आ गया है। मैं आप लोगों को देता हूँ रिव्यू। तो गाइस मैं आप लोगों को देता हूँ इसका रिव्यू। ये देखिए फ्रेंच। तो गाइस ये देखिए ये वाइट फ्राइड है विद एलोपिनो। और ये देखिए ये है जिंगर बर्गर, ये कितना जूसी लग रहा है। ट्राई करूँ। तो गाइस ये देखिए बीफ वाला, ये वाला भी बहुत। तो गाइस हम सबसे पहले ट्राई करते हैं सिंगर वाला। Let's give it a try. तो गाइस मैंने ट्राई कर लिया है और अब दूसरे वाले को ट्राई कर। उसके अंदर मेरी फेवरेट पेपरोनी है और अब मैं इसे ट्राई करूँगी। That's
also good, but better. तो गाइस ये देखिए मैंने ये मैंने अपने भाई के साथ मैंने तो अपने भाई के साथ भी खाई है। मेरे भाई ने भी इसके अंदर हेल्प करवाई है खाने के अंदर। और माशाल्लाह से मेरा पेट फुल भर गया। और यहाँ पे मैं सब ले रही हूँ, मुझे बहुत मीठी लगी है। गाइस रिव्यू टाइम। तो गाइस जो मैंने फिंगर बर्गर खाया उसकी तो जो चिकन और बीफ थी वो बहुत, जो चिकन थी उसकी बहुत टेंडर थी। गाइस जो और बीफ बर्गर था उसकी बेटी बहुत ज़्यादा सॉफ्ट थी। और जो वाइट फ्राइज थे उसके ऊपर सॉस और एलोपिनोस वेरी अमेजिंग। तो पेट भर गया लेकिन मेरा दिल नहीं भरा। मेरा नहीं चाहती मैं और एक फिंगर खा लूँ। मैंने जब दूसरी बार आऊँगा इंशाल्लाह तो मैं और चीज़ें डिस्कवर करूँगा बर्गर और फ्रॉक के अंदर। और अभी बस चले घर चलते हैं। तो मीट यू गाइस इन द नेक्स्ट व्लॉग। टिल देन अल्लाह हाफ़िज़।